श्रीनगर की डल झील में अचानक चली तेज हवाओं के कारण एक शिकारा पलट गया, जिसमें सवार लोगों को दूसरे शिकारा वालों ने समय रहते बचा लिया। वहीं एक अन्य शिकारा जिसमें 4 स्कूली बच्चे सवार थे, बीच झील में फंस गए। मौसम की गंभीरता को देखते हुए एसडीआरएफ के राहत दल ने तुरंत कार्रवाई करते हुए नाव से बच्चों को सुरक्षित निकाल किनारे पहुंचाया और उन्हें उनके अभिभावकों के हवाले कर दिया। इस दौरान स्थानीय प्रशासन और बचाव दल ने झील में मौजूद लोगों को सुरक्षित स्थान पर जाने को भी कहा।